शहर हो या गांव हो, गाड़ियां इतनी हो गई है और प्रदूषण इतना फैला हुआ है जिसके कारण एलर्जी होती चली गई है। और एलर्जी की जो खांसी है वो दवा से जल्दी जाती नहीं, ठीक होती नहीं है। उसके लिए आपको प्राकृतिक इलाज की ज़रूरत पड़ती है। प्रकृति के साथ हमेशा संबंध बना के रखना पड़ता है। सुबह शाम टहलना, अच्छे वातावरण में रहना, खट्टी चीज़ें बंद करना, फ्रिज की चीज़ें बंद करना, इस सब तरीके से आप अगर अपने आप को जीवन में खांसी की बीमारी से छुटकारा चाहते हैं तो होगा। पथ्य के रूप में, दवा के रूप में अदरक और जायफल, काली मिर्च, ये तीनों का सम्मिश्रण कर लें। एक सरसों के तेल की चम्मच में इस तीनों को एक साथ मिला करके पी जाना है। अदरक लेंगे और उसको मिक्सर में हो या सिलबट्टे पर हो, उसको कूच लेना है, रस निकालना है, उसका जूस निकालना है। 5 ग्राम उसका जूस हो, 10 काली मिर्च हो, उसको बारीक कर लेना है, उस रस में मिलाना है। और जायफल को भी घिस करके सरसों के तेल में उसको मिला देना। तीनों एक साथ मिश्रण करना है और मिश्रण करने के बाद वो सरसों के तेल के साथ ही जीभ में चट जाना है। ये ऐसा क्रिया 1 सप्ताह तक करना चाहिए और जो एलर्जी की खांसी है इससे दूर हो जाती है।